चूहे से म्याऊं म्याऊं म्याऊं, क्या मैं भी घर के अंदर आऊं? क्या मैं भी घर के अंदर आऊं? चूहा डर कर बोला, ना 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 ना। मौसी तुम घर में आना ना, मौसी तुम घर में आना ना। अगर तुम अंदर आओगी, अगर तुम अंदर आओगी, झट से मुझको खा जाओगी, झट से मुझको खा जाओगी।